मोर अपने सुंदर चमकीले पंख फैलाकर हर दिन जंगल में इतराता था। वह घमंड से कहता, मेरे जैसा सुंदर कोई नहीं। छोटी गौरई या चीनू ये सब चुपचाप देखती रहती। एक दिन अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। मोर के पंख भीग कर भारी हो गए और उसकी सारी सुंदरता मिट गई। डर और शर्म से वह इधर उधर छिपने की जगह ढूंढने लगा। तभी चीनू उड़कर आई और उसे पेड़ के नीचे सुरक्षित जगह दी। उसने कहा, सुंदरता बदल जाती है, लेकिन अच्छा स्वभाव हमेशा साथ रहता है। मोर को अपनी गलती समझ आई और वह नम्र बन गया। ऐसे ही मजेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख पाएं।